दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद शफीक। ये देख रहे हैं, ये वैगनार है, न्यू मॉडल वैगनार। इसका हम लोगों ने क्लच खोला है। देख, इसमें सारा तो पार्ट्स, जितना भी पार्ट्स है सब ख़राब निकला है। ये कितना जंग लग गया है ये सब इसका हम लोग न्यू क्लच प्लेट डाल रहे हैं। ये मारुति का जेन्युइन जो है, केबल डाल रहे हैं। और ये बैरिंग भी इसका ये न्यू डाल रहे हैं। समीर, इसका केबल चेक करो जी, देखो कैसा है, जाम है। वाला उठाओ, न्यू वाला उठाओ, वो देखिए, ये कितना ये फ्री चल रहा है।